ਉੱਚੀਆਂ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਤੇਰੇ ਯਾਰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੋਪ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਵਧੀਆ ਹੋਵੋਗੇ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹਾਂ ਜੀ ਅਤੇ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ 12 ਵਜੇ ਦਾ ਅਤੇ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਦੱਸਿਆ ਜੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਜਾਣਾ ਅਤੇ ਦਮਨ ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਮੰਮਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਇਓ ਅਤੇ ਸਿਮਰਨ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਪਿੰਡ ਆ ਅਤੇ ਦਮਨ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸਕੂਲ 'ਚ ਲੈ ਲੂੰਗੀ ਅਤੇ ਉੱਧਰੋਂ ਅਮਨ ਅਤੇ ਸਿਮਰਨ ਆਉਣਗੀਆਂ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਸੂਟ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਬੁਟੀਕ 'ਤੇ ਅਤੇ ਉਹ ਲੈਣਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹਜੇ ਤਿਆਰ ਹੋਇਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਫੋਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚੱਕਿਆ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਦੁਪੱਟਾ ਡਾਈ ਕਰਕੇ ਦੇਣਾ ਅਤੇ ਸਿੰਮੂ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਆਇਆ ਕਿ ਮੰਮਾ ਅਸੀਂ ਚੱਲ ਪਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਰੈਡੀ ਹਾਂ ਬਸ ਜਾਣ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਸਕੂਟੀ ਘਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਅਵਤਾਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਫਿਸ 'ਚ ਬੁਲਾਊਂਗੀ ਅਵਤਾਰ ਮੈਨੂੰ ਸਕੂਟੀ ਆਪਣੀ ਦੇਣਗੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਜਾਵਾਂਗੀ ਬੱਸ 'ਤੇ ਜਾਣ ਦੀ ਸਲਾਹ ਸੀ ਬੱਸ 'ਤੇ ਫਿਰ ਲੇਟ ਹੋ ਜਾਣਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਲਾਈ ਗਈ ਚਾਰਜਰ ਪਾਵਰ ਬੈਂਕ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਨਾ ਫਿਰ ਔਖਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਬੈਟਰੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਫਿਰ ਵਲੋਗ ਨਹੀਂ ਸ਼ੂਟ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਚਲੋ ਜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਓ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਕਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਨਾ ਭੁੱਲਿਓ ਚਲੋ ਇੱਧਰ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਤਿਆਰੀ ਇੱਧਰ ਆਪਾਂ ਨੇ ਲੈ ਲਿਆ ਪਾਵਰ ਬੈਂਕ ਅਤੇ ਪਰਸ 'ਚ ਪਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਅਵਤਾਰ ਦਾ ਆ ਗਿਆ ਸੀ ਫੋਨ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਆ ਰਿਹਾ ਪਾਵਰ ਬੈਂਕ ਆਪਣੀ ਬੈਟਰੀ ਫੁੱਲ ਆ ਉਹ ਤਾਰ ਰਹਿ ਗਈ ਤਾਰ ਵੀ ਪਾ ਅਤੇ ਅੱਜ ਜਾ ਕੇ ਦੇਣੇ ਕੁਛ ਦੁਪੱਟੇ ਡਾਈ ਕਰਾਉਣੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਦੋ ਦੁਪੱਟੇ ਡਾਈ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਅਤੇ ਲੇਸ ਲਾਉਣ ਵਾਲੀ ਉਹ ਦੇਣੀ ਹੈ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਕੰਮ ਖਾਸੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਉਹ ਕਰਕੇ ਆਉਣੇ ਨੇ ਅਤੇ ਬਸ ਮੈਂ ਅਵਤਾਰ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਅਵਤਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਆ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਅਵਤਾਰ ਦੀ ਸਕੂਟੀ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਜਾਵਾਂਗੀ ਸਿਮਰਨ ਕੱਲ੍ਹ ਆਪਣੀ ਸਕੂਟੀ ਪਿੰਡ ਲੈ ਗਈ ਲਿਖੋ ਨਾਂ ਲਿਖੋ ਬੱਦੀ ਪੂਰਾ ਇੱਕੋ ਲਾਈਨ 'ਚ ਲਿਖਣਾ ਬਾਹਰ ਵੇਟ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ ਮੈਂ ਕਿੱਥੋਂ ਸੰਗਰੂਰ ਤੋਂ ਭੱਜ ਕੇ ਆਈ ਆ ਇੱਥੇ ਨਾ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਸਲਾਹਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਕੀ ਲੈਣਾ ਹੈ ਵਿਆਹ ਅਮਨ 1 ਦਸੰਬਰ ਦਾ 15 ਦਿਨ ਰਹਿ ਗਏ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਾਰੀਗਰ ਕੋਈ ਜ਼ੋਰ ਪਵਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਮੂੰਹ ਆਹੀ ਟੋਪਾ ਜੀ ਵਿਆਹ ਜਾਣ ਵਿੱਚ ਨਾ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਕਿ ਲੜਾਈ ਹੋ ਜਾਣੀ ਵਿਆਹ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਂਦੇ ਲੜ ਲਾਂਗੇ ਹਨਾ ਕਿਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰੇ ਐਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਜਾਣਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲੜਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਗੱਡੀ 'ਚ ਹੋ ਗਈ ਤੇਰੇ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਥੋੜੀ ਲੜਨਾ ਜਦੋਂ ਮੂਡ ਬਣਿਆ ਉਦੋਂ ਮੂਡ ਬਣਾਉਣਾ ਪੈਣਾ ਬਸ ਬਸ ਜਦੋਂ ਮਾਮਲਾ ਪਾ ਗਿਆ ਸਮਝੋ ਉਦੋਂ ਚੱਕ ਲਓ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ ਭਗਾ ਦੇਣਾ ਕੰਮ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ ਨਹੀਂ ਮੇਲਾ ਤਾਂ ਵੱਡੇ ਤੇਰੇ ਭਾਜੀ ਨੇ ਭਗਾ ਦੇਣਾ ਚਲੋ ਉੱਥੇ ਕੰਮ ਡਾਊਨ ਹੋਰ ਤੂੰ ਕਿਵੇਂ ਚੱਕਣ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਅੱਛਾ ਹੋਰ ਕੀ ਖਾਣ ਨੂੰ ਦਿਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਚਿਪਸ ਬਰਗਰ ਬਾਹਰ ਤੋਂ ਖਾਣ ਦਿਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਲੋ ਜੀ ਮੈਂ ਆ ਗਈ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚੋਂ ਵਾਪਸ ਅਤੇ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ 4 ਵਜੇ ਦਾ ਦਮਨ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਆਉਂਦਿਆਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬੈਠਾ ਸੀ ਅਤੇ ਦਮਨ ਲਈ ਰੋਟੀ ਪੱਕੀ ਹੋਈ ਹੈ ਅਤੇ ਦਮਨ ਕਹਿੰਦੀ ਮੇਰਾ ਬਰਗਰ ਚਿਪਸ ਖਾਣ ਨੂੰ ਦਿਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਪੁੱਤ ਹੁਣ ਆਈ ਸਕੂਟੀ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਅੱਜ ਘਰੇ ਪਾਪਾ ਛੱਡ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਭੱਜ ਕੇ ਲੈ ਆਓ ਹਿੰਮਤ ਮਾਰੋ ਕੱਪੜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਾਏ ਆਈ ਬੈਠੇ ਹੋ ਲੈਪਟੋਪ 'ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਆਈ 10 ਮਿੰਟ ਰੈਸਟ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੋ ਕਹੇਗੀ ਮੈਂ ਉਹੀ ਦੇਵਾਂਗੀ ਜੀ ਆਪਾਂ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਚਾਹ ਪਾਣੀ ਅਤੇ ਦਮਨ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਖਾਣ ਨੂੰ ਕੁਛ ਵਧੀਆ ਜਿਹਾ ਦੇ ਦਿਓ ਵਧੀਆ ਜਿਹਾ ਕੀ ਖਾਓਗੇ ਬੱਚੇ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਾਹਰੋਂ ਲਿਆ ਕੇ ਦਊ ਬਾਹਰੋਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ ਚਾਹ ਬਣ ਲੱਗੀ ਅਤੇ ਚਾਹ ਨਾਲ ਪਈਆਂ ਨੇ ਮੱਠੀਆਂ ਆ ਮੈਂ ਪਰਸਾ ਖਾਣ ਵਾਲੀ ਖਾਈ ਚਾਹ ਨਾਲ ਪਈਆਂ ਨੇ ਮੱਠੀਆਂ ਠੀਕ ਹੈ ਮੱਠੀ ਖਾਣੀਆਂ ਉਹ ਤਾਂ ਬਰਗਰ ਸਕੂਟੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਲਿਆ ਦਿੰਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਡੱਬਾ ਭਰਿਆ ਪਿਆ ਰੋਟੀਆਂ ਦਾ ਰੋਟੀਆਂ ਮੈਂ ਪਕਾ ਕੇ ਗਈ ਹਾਂ ਤੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਨੇ ਬਣਾਈ ਆਲੂ ਮਟਰ ਦੀ ਸਬਜ਼ੀ ਖਾ ਲਓ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ ਠੀਕ ਹੈ
अज मैं कपड़े भी नहीं बदले, कल वाला सूट पा के नाल कोटी पा गई। मैं ठंड है ते मैं फटाफट गई ते फटाफट आई ते मेरा जेडे काम गई सी सूट लैन अपना वर्क वास्ते दिता ही ते ओ मेरा फिर नहीं रेडी होया। वो हुण पता नहीं केड़ी चाननी दिवाली नूं रेडी होना। जिदन रेडी होया सवेरे कहिंदे ने कि दे दांगे सवेरे, जे देता ते मैं तुहाडे नाल जरूर शेयर करांगी। सवेरे मेरे को तां नहीं आउणा, अमन फट के लैके जाएगी। बस जो कही ना कि आटो चढ़ के चलिए बाजार ओदो कहना बस बस रोटी खाओ। मैं सब्जी इनी घेंट बनाई तुहाडे लई, खा के तां वेखो। मैं देख ली खा के, मैं कुछ भी रोटी खा के। ओ सब्जी नहीं दित्ती तुहानू, आलू मटर बनाए तुहानू, तां आलू भुर्जी दित्ती सी ना, ना आलू उबाल के दित्ते हन। मेरा सोहना पोता है ये, जिहड़ा मेरा पोते ना ये बड़ा प्यारा जे, इहदे बिना मेरा बिलकुल दिल नहीं लगदा हैगा। मैं बाजार गई ते मेरा ना ध्यान इहदे विच ही, मैं कोशिश सी कि मैं 3 बजे वापस आ जाऊं पर मैं आई नहीं हैगी, लेट हो गई। ढुण दुख रही मेरी मम्मा ते मैनू आया सी मेरा पुत घरे आ गया ते उहने मम्मा लभणी कि मेरी मम्मा किधर भज गई अज। मैं ना चिट्ठी लिख के रख के जाया करांगी, क्यों फोन है नहीं घरे, मैं दमन नूं फोन करके नहीं दस सकदी कि दमन मैं किथे आ। चलो अज बाहर दा व्यू दिखाईए फिर आपां ने, पानी गर्म हो जाए, पानी गर्म हो जाए चाह दा फिर पाने आपां लाची लाउण। हाँ दमन कुछ अपने बोलना चाहोगे तुसी, अपने भैन भरावां नूं, अपने फ्रेंडां नूं, अपने तुहाडे जिहड़े आंटी अंकल तुहानूं प्यार करदे ने? थैंक यू प्यार करने। एक कमेंट आया ही कहिंदे मेरा जी करदा दमन नाल गल करां। लो जी दमन नाल गल करो तुसी, दमन तुहाडे सामणे आ। जे दमन नाल ज़्यादा गल करनी तो तुसी इंस्टाग्राम ते जाके मैनूं फॉलो करो, बासी फैमिली दे नाते अपना इंस्टाग्राम आई डी है, तो दमन नाल गल कर सकदे हो। हाँ जी है ना, तो अपना फेसबुक पेज भी है जी बासी फैमिली नाते, तो वह भी जाके फॉलो जरूर करो। तो हूँ असी बनाने चाह तो चाह पीने फिर करते हैं व्लॉग शूट, पहले चाह पी लीए, बड़े थक गए हैं बाजार में। व्यू देखो साफ होया पिया पर है बदल है। हाँ बस पानी गर्म हो गया होना चाह। मैं दमन पुत इमोशनल हो गया, रोन ही लग पे मेरा पुत। नहीं पुत नहीं रोंदे नहीं होंगे, फास्ट फूड नहीं खाते फिर तुम सारे ने कहना। एक मेरी भैन कहती भाजी ने फोटो नहीं लवा के दी, वाकई नहीं लाई हजे तक आ पई जे, ना ही गीजर लिया के सू ए गीजर आएगा तो फिर ही फोटो लवा लाँगे, पर नहीं तो अच्छे दो फोटो होर बनवा के लिया ने। दिखाई दमन कड के दिखाई, नहीं नहीं दोनों दिखाऊंगी मैं, ढेडे वाली क्यों कडो कडो फड़ियो। हाँ हैगी सिमरन, शिमले गए सी ओह, जिन्हें शिमले वाले व्लॉग नहीं देखे जाके जरूर चेक करो। ये हैगा मेरा दमन पुत, बहुत सोहना लग रहा मैनू। दमन कहती मेरी फोटो नहीं वधिया, इधर दिखाओ दोने दोने बहुत सोहनिया ने। तो आप हैंग करती दमन तो सिमरन फोटो, ओह एक सेंटर रह गया केला, और आप जड़ियाँ पेंड लग गया और एक लिया के रख देंगे। लच्छी पाइए चाच सच हूं ना मैं गल कर दया कर चेते आ जाता है। कमेंट आया मेरी भैन का भरा का भैन का ही सी मैं लगता, जेडे जेडे सूटा बारे गलबात हो भैन होंगी है, तो वह पूछ रहे सी आ सूट तो यह सूट गर्म है जी, ये सूट गर्म है तो ये जेडे कश्मीरी नहीं होंगे उन्होंने को लाए से असी। ये मेरे सूट न हो गए पटियाले लिया सी, तीन साल हो गए ने सूट न, हजे तक ये तो बुर नहीं आई, मैं पहला भी दसिया सी। तो इन्हों का रेट भी पूछ रहे सी, उस टाइम मैं लिया 2000 2100 2200 रेट है, 2000 के अंदर आ जाता है, पर जिदे ते बुर ना आए वह कपड़ा वधिया होंगे।
2100-2200 तक आराम ना तुम मिल जाएगा। काम उल्टे का तो होंगे पे ने यार अदरक कुटन कालियां मिर्चा कुट रखियां चलो पुत बैठो मम्मा लिया चाह बना फास्ट फूड नहीं खाना खालो खालो रोटी। इधर अपनी चाह भी बन गई है। दमन एक फुलका होर बनावा। इधर मैं एक फुलका होर बना लगी। दमन तो उ बस बस करी जाती। वड्डा बनाता मैं वाहवा। चल अपनी चाह भी आ गई तो आप चाह भी पी ली। की हो गया अज सारा कैमरा दमन ते लग्या होया मेरे पुत ते दंद च वजी दंदी वड्डी गई कोई गाला कड़दा होना तुहानू। इधर आपां भी चाह पी ली तो आपां समान खाली करता गड़वी भी ते गलास भी ते इधर पैकेट भी खाली करता। आपां चाह च पी के दोने जनियां मावां धीआं असीं सौं गईआं ते असीं ज्यों सुत्तीआं ते सानू 6:30 ही वज गए ते उदू बाद आपां रात दी रोटी भी खा ली। रोटी असीं खा ली 7 बजे ते अवतार आ गए सी ते हुण आपां ने दुध भी पी लिया। दुध पी के बस बैठ गए ते उदू बाद व्लॉग भी शूट किया चाह तो बाद। ते एक कमेंट आया सी मैं वो रीड कर रही सी पर ना भुल गई मैं मनजोत कौर दा। ते वो कह रहे सी दीदी धागे बारे दस्सियो कि मेरी मम्मी नूं बहुत प्रॉब्लम है। ते मैं कल वाले व्लॉग च धागे बारे दस्सिया होया जी तुसी कल वाला व्लॉग देख लियो जाके। ते एक हैगे ने मनदीप कौर वो कह रहे ने वह पूछ रहे थे कि सोनू दीदी अमन गगन ते तुसी सारे कित्थे रहिंदे हो। यह भी तुसी साडे पिछले व्लॉग देख लियो जाके जी। वैसे मैं इस टाइम संगरूर रह रही हाँ ते अमन गगन पिंड रह रहे नाल ही साडा पिंड है जी। नैक्सट कमेंट हैगा जी मनदीप कौर दा वह कह रहे हैं कि सोनू दीदी ने जिहड़ा सूट वेयर किया कल वाले व्लॉग में अमन दीदी ने नाले वेयर किया रैड कलर का बहुत ही वधिया लगता की प्राइस सी। ते ओ सूट जी जिहड़े ओ आउंदे नहीं हुंदे कश्मीरी वेचन उन्हां तों असीं लए सी। मेरे सूट नूं हो गए 3 साल ते अमन दे सूट नूं मैनूं लगदा आई थिंक 3 साल ही हो गए हुण 3-4 साल हो गए। मैं व्लॉग दे विच दस्सिया होया जाके देख लिओ तुसीं। ते बाकी चलो जी आपां व्लॉग दा एंड इत्थे ही करदे आं। मिलदे आं तुहानूं नवें व्लॉग दे नाल ते उम्मीद करदे आं अज दा व्लॉग तुहानूं पसंद आया होगा। जे पसंद आया लाइक शेयर कमेंट जरूर करके जायो ते जिहड़े चैनल ते नवें ने चैनल नूं सबसक्राइब कर लिओ। ते अज तुहानूं व्लॉग च बासी साहब नहीं दिखे होणगे ते बासी साहब नाल मिलावांगे तुहानूं सवेरे। उन्हां दा ऑफिस दा काम बहुत ज़्यादा बहुत बिजी ने ते बस असीं हुण मावां धीआं बैठे गल्लां करदे सी ते मैं कहा चलो आपां ना ब्लॉग दा एंड कर दिंदे हां। ते सारिआं नूं सति श्री अकाल जी। बाय बाय। हसदे रहो वसदे रहो।